मैडम सर्दी खांसी की दवाई दे दो। जी देती हूँ। अबे भाई यहाँ क्या कर रहा है? कुछ नहीं भाई, सर्दी खांसी हो गई थी तो दवाई लेने आया हूँ। दवाई लेने आया है? क्यों रे तूने डॉक्टर को दिखाया? नहीं भाई। अबे तू पागल है क्या? अपनी जिंदगी के साथ गड़बड़ कर रहा है। पहले डॉक्टर को दिखवा क्या, उनसे दवाई ले। इनने कोई गलत दवाई दी और बॉडी में इन्फेक्शन हो गया तो चल चल एक्सक्यूज मी डॉक्टर, इसको सर्दी खांसी हो रही है, जरा चेक करना। ठीक है, बैठाओ इसको यहाँ पे। आपको तो बहुत ज्यादा सर्दी हो चुकी है, मैं अभी आपको दवाई लिख देती हूँ। ये लो, मैंने दवाई लिख दी, आप मेडिकल से ले लेना। कितने पैसे हो गए? 1000 रुपए। 1000 रुपए दो। चलो मैडम ये दवाई दे दो। अरे यही दवाई तो दे रही थी मैं आपको। कितने की है ये? 20 रुपए की, ये लो।